हेलो दोस्तों, कैसे फ्लूक की आशा करता हूँ फ्लूक बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P3 अल्ट्रा डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P3 अल्ट्रा डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लेकर दंड से यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो को लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल या आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है, हमारे स्पीकर में आवाज़ कम हो चुकी है, हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ रुक गई है या आ नहीं रही है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई है जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर गया, कैसे निकालें। गाइस यहाँ पर स्पीकर रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, इस वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जब आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना सेटिंग के अंदर। एंड एक चीज़ बोलना चाहूँगा, किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में से साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर इशू होता है जो कि कभी कभी Realme के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उस पर आपके बग फिक्स हो जाएंगे। सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको ना नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम अपडेट का, इस पर आपको क्लिक करना है। सिस्टम एंड अपडेट पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एसबीटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबीटी पे आओगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, इंटरेक्शन, ठीक है। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे गाइस यहाँ पर हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग सबसे नीचे। तो आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ से आप स्पीकर को ऑफ भी कर सकते हो, इसे आप ट्राई कर लेना लेफ्ट या राइट करेंगे, ठीक है। तो आपको इसे करना क्या है, बीचों बीच में लगा देना डिफॉल्ट पे। प्रॉपर तरीके से दोनों स्पीकर में साउंड आने लगेगा, 2 हैं तो 1 है तो वो भी साउंड प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट करने का मतलब हिला देना, एक बार इसे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना, ठीक है। प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा सबसे पहली बात। फिर आपको आना है बैक। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी चाहिए जिसकी साउंड कम आ रहा है, हमारे मोबाइल में पानी चला गया स्पीकर में, कैसे निकालें। आपको गूगल पे जाना है, किसी भी ब्राउज़र पर चले जाना, ठीक है। और यहाँ आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना। फर्स्ट वेबसाइट पर ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ये वाटर सा निकलता दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह भी आ सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, और गूगल पर हम तो देखो ऐड आ गए, ऐड पर आपको ध्यान नहीं देना, हटा देना है। यहाँ पर इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। इस बटन पर टैप करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आपने देखा काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट साउंड का देगा, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा, सारी आपका पूरा स्पीकर क्लीन हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। आप किसी भाई का सवाल है, देखो पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, इसे आप क्लिक करोगे काफ़ी साउंड होगा तो 2-3 बार चला देना ऐसे 20-20 सेकंड तक लगातार। एंड मेरे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो इस सेटिंग को आपको फॉलो करना है और आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।